फिरोजाबाद से एक बड़ी खबर आपको बता दें, जहां पर आगरा लखनऊ में एक्सप्रेस वे पर बड़ा हादसा हुआ है। बताया जा रहा है कि खड़े ट्रक से बस टकराई है। इस हादसे में 5 लोगों की मौत हो गई है, 15 लोग घायल हैं। मथुरा से लखनऊ के लिए ये बस जा रही थी जब ये हादसे का शिकार हुई। वृंदावन से मुंडन संस्कार करवाकर तीर्थयात्री लखनऊ लौट रहे थे, लेकिन इस दौरान इस दर्दनाक सड़क हादसे में 5 लोगों की मौत हो गई है। ड्राइवर की लापरवाही की वजह से यह हादसा हुआ, ये भी जानकारी इस वक्त सामने आई है। तो फिरोजाबाद में हादसा हुआ है। आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे में मथुरा से लखनऊ जाती बस जो है वो खड़ी ट्रक से टकरा गई। बताया जा रहा है कि बस ड्राइवर की इसमें गलती थी, उसकी लापरवाही से यह हादसा हुआ। इस हादसे में 5 लोगों की मौत हुई है, वहीं कई लोग घायल बताया जा रहा है।